सारे भाइयों ने अपनी राम राम। देखो भाई ये कबूतर है। डालने भी डालेंगे मेरे को लेट डालूंगा यार। घूम फिर लेंगे थोड़े से पटपटी मार लेंगे तब। देख लो भाई उधर से कबूतर चोटीदार बीमार थी थी। हाँ खराब थी बिल्कुल। आज बहुत फर्क पड़ गया उस दवाई से। सामने बैठी थी से आग मेरी चिपकी पड़ी थी इसकी। हवा चल रही है आज। ये छत है यार, ये छत नुकसान करते हैं यार। नए कबूतर को नहीं बैठने देती। इधर तो सारा ठीक है भाई, यही छत है जब पड़ जाती है भाई। ऊंची है ना बहुत ज़्यादा। डालते हुए देख लो दाने खा रहे आप।